बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं आपका दोस्त कुरखान। दोस्तों, एक दोस्त का कमेंट आया था कि पट्ठों को लाइव फूड खिला सकते हैं, पट्ठों को, मुर्गों को, मुर्गियों को लाइव फूड खिला सकते हैं। क्योंकि इससे पहले मैंने वीडियो एक लगाई थी तो उसमें मैंने चूज़ों को लाइव फूड खिला रहा था, कीड़े वगैरह। तो एक दोस्त ने कमेंट किया, सोचा कि एक इस पर वीडियो बना ली जाए। तो दोस्तों, लाइव फूड पट्ठों को, मुर्गों को, मुर्गियों को खिला सकते हैं, इसमें कोई मसला नहीं है। क्योंकि इसके अंदर बहुत ज़्यादा प्रोटीन होता है। जैसे मैं अपने पट्ठों को खिला रहा हूँ, ये माशाल्लाह से 6 मंथ के हो चुके हैं। तो देखिए कितना शौक़ से भी ये खा रहे हैं। इनको मैं जब छोटे थे चूज़े तो से मैं खिलाता हुआ आ रहा हूँ, तो ये मैं खिलाता हूँ उनको। तो देखिए माशाल्लाह से 6 मंथ के हो चुके हैं, फिर भी देखिए कितना शौक़ से खा रहे हैं, मैं इनको खिला रहा हूँ। तो इसके फ़ायदे बहुत ज़्यादा होते हैं, क्योंकि इनके लाइव फूड के अंदर प्रोटीन होता है बहुत ज़्यादा, जिससे खाते हैं इनका इम्यून सिस्टम भी स्ट्रॉन्ग होता है और ये एक्टिव भी रहते हैं। तो ये इनको हफ्ते में एक दफ़ा खिला दिया करें, 10 दिन में या हफ्ते में। मुर्गों को भी खिला सकते हैं, पट्ठों को, पट्ठियों को, सबको खिला सकते हैं, इसमें कोई मसला नहीं है। तो दोस्तों, आज की वीडियो का यही बनाने का मकसद था उसका, कि मैंने सोचा कि बहुत से दोस्त सोच रहे होंगे कि ये चूज़ों को खिलाया जाता है या पट्ठों को या मुर्गों को भी खिलाया जा सकता है। तो उसमें मैंने सोचा कि इसके ऊपर मैं एक डिटेल से वीडियो बना लूँ। आप दोस्तों का कोई भी सवाल हो तो तो मेरे सेटअप से मुतालिक, मेरे से मुतालिक या किसी ट्रीटमेंट से मुतालिक तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछ सकता है। तो मैं कोशिश करूँगा अगर ज़्यादा कमेंट हुए तो मैं इसके ऊपर Q&A बना दूँ, यानी कि जब आप सवाल पूछेंगे मैं इसका जवाब दूँ। तो सोचूंगा कि इसके ऊपर मैं अगर ज़्यादा कमेंट हुए तो मैं वीडियो बना दूँगा, अगर थोड़े से हुए तो मैं कोशिश करूँगा उसमें वीडियो का रिप्लाई दे दूँ। अगर कुछ ऐसे कमेंट हुए जिसमें मेरे को लगा कि ये इसके ऊपर, इस टॉपिक के ऊपर मज़ीद एक वीडियो बनानी चाहिए, इस टॉपिक के ऊपर, तो मैं बनाऊंगा इंशाल्लाह। तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। तो इंशाल्लाह दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो मेरे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर दें। अगर सब्सक्राइब किया हुआ तो दिल से शुक्रिया। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।